Good morning students, welcome back to my new video. In today's class we will do revision from chapter 3. The name of a chapter is Objects in World 2016. In our previous video we have completed revision from chapter 1 and chapter 2, and we have also completed the worksheet which is based from chapter 1 and chapter 2. In your half yearly exam, chapter 1, chapter 2 and chapter 3 will come. I hope you all know that. So if you have not watched any video related to any topic or any chapter, then it's very easy. You can. So dear students, if you have missed any video related to your computer classes, then you can do one thing. When you are watching your video, there you will see down below the video it is written Ranjana Yadav, my name, and on the other column it is written subscribe. So you have to subscribe it, because by subscribing you can see all the videos which are uploaded on my channel. Then subscribe it and then click on Ranjana Yadav like this. So by clicking you will come to the home page of Ranjana Yadav channel. So here you can see it is written home, videos. By clicking on videos you will be able to see all the videos that I have uploaded. But if you want to see your computer video, then do one thing, go to playlist. There you will see class 5th computer, class 5th English. So when you will click on class 5th computer, then there are total 19 videos of your computer class. You can see all the videos of your class. Here all the videos are uploaded. So if you have missed any videos of your class, so you can easily watch here. And if you have missed any videos of your English, then you go to class 5th English. There are total 68 videos. So easily you can watch from here. I hope now it is understood how to watch videos if you have missed any videos. And now students, coming to comment sections. Many students are facing problem how to write comment and how to give attendance. So it's very easy. जब आप videos देखते हैं, then नीचे comment section करके आता है, वहाँ पे आप click करिए ऐसे, जैसे मैं अभी आपको बता रही comment पे मैंने click किया, then पूरे comments यहाँ दिखने लगेंगे. Then यहाँ पे लिखा है top पे add a public comment, top पे भी लिखा रहता है, कभी कभी ये सबसे नीचे भी रहता है, down में भी लिखा रहता है. Then आप यहाँ अपना comment लिखिए, अपना नाम लिखिए, write your class, write your section. एंड देन आपको कोई डाउट हो रहा है, कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है, या कोई मीनिंग समझ में नहीं आया, या जो भी डाउट्स हैं आपके, आप यहाँ अपने डाउट्स लिखिए. जब मैं आपके मैसेजेस देखूँगी, देन मैं आपके रिप्लाई दे दूँगी सारे आंसर क्वेश्चंस के, जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे, जो क्वेश्चंस आपको नहीं समझ में आ रहे हैं, जो भी दिक्कतें हो रही हैं आपको. सो आई विल रिप्लाई देयर. आई होप नाउ इट हैज़ अंडरस्टूड हाउ टू राइट कॉमेंट एंड हाउ टू वॉच योर प्रीवियस वीडियोज़. नाउ स्टूडेंट्स, coming to our chapter 3, Objects in World 2016, all of you please take out your computer book and open page number 27. There on the top it is written, write your name in your notebook 5 times, but each time the writing style should be different and also the size. That means अपने कॉपी में आप 5 बार अपना नाम लिखिए, एंड जितने टाइम्स आपने नाम लिखें उतने टाइम जो आपकी स्टाइल है लिखने की उसको डिफरेंट लिखिए, एंड जो साइज़ है आपके नाम का वो भी डिफरेंट, मीन जो लेटर्स आप लिखेंगे अपने नाम के वो भी डिफरेंट साइज़ में लिखिए. सो अगर आप बहुत डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स में लिखेंगे, देन वो क्या होता है, ये हम किस में करते हैं, MX World 2016 में हम सीखते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल, डिफरेंट डिफरेंट फॉन्ट्स, डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में कैसे हम लेटर्स को लिख सकते हैं. सो दैट यू विल लर्न इन MX World 2016 इज़ अ वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन विच अलाउज यू टू क्रिएट अ नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स इंक्लूडिंग लेटर्स, रिज्यूम्स, ग्रीटिंग्स एंड मोर. World 2016 is similar to World 2013 and World 2010. Along with the text, you can insert pictures, insert word art, format text and pictures both. In this chapter, we will learn about them in detail. That means, जो MX World है, वो क्या है? एक word processing application है, जो create करता है number of documents, number of letters including,
रिज्यूम्स, ग्रीटिंग एंड मेनी मोर। वर्ड 2016 है, सिमिलर है वर्ड 2030 से एंड 2010 से भी, क्योंकि ये जो वर्ड 2016 है ये क्या है, ये एक मॉडिफाई फॉर्म है। मीन्स ये जो एप्लीकेशन है, वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन, ये एक अलग का फॉर्म है। मीन्स बट ये सारे जितने भी एमएक्स वर्ल्ड थे, 2013 हो गया या 2010 हो गया, ये सारे सब सेम ही हैं। बट जो अभी आया है माइक्रोसॉफ्ट वर्ल्ड 2016, ये बस थोड़ा मॉडिफाइड वे में है। मीन्स और इसमें और भी अच्छे अच्छे फीचर्स हैं एंड ये थोड़ा डिफरेंट है। बट ये एक सब जितने भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ल्ड हैं ये सब एक ही से सिमिलर, मीन्स सब एक के ऊपर ही बने हुए हैं, सब एक जैसे ही हैं, सिमिलर ही हैं। सो दे ऑल आर सिमिलर बट दे आर मॉडिफाइंग इन ईच स्टेट। मीन्स जितने जितने इनकी स्टेज आ रही है वो बस मॉडिफाई हो जा रहे हैं एंड उनके जो फीचर्स हैं वो और ज़्यादा एनहेंस हो जा रही है। ओके, बट दे आर सिमिलर। नाउ कमिंग टू इंसर्टिंग वर्ड आर्ट। नाउ वॉट इज इंसर्टिंग वर्ड आर्ट? वर्ड आर्ट इज अ क्विक वे टू मेक टेक्स्ट नोटिसेबल विद द हेल्प ऑफ स्पेशल इफेक्ट्स। यू कैन बिगिन बाय पिकिंग अ वर्ड आर्ट स्टाइल फ्रॉम द वर्ड आर्ट गैलरी विच इज अवेलेबल इन द इंसर्ट टैब। वी कैन लेटर कस्टमाइज टू। दैट मीन्स वर्ड आर्ट में आप क्या करते हैं, जो आपके टेक्स्ट हैं, मीन्स जो आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो टेक्स्ट लिखे हैं, जो टाइप करके आपके जो टेक्स्ट हैं, जो मैसेजेस आपने लिखे हैं, उसे कैसे आप बहुत ज़्यादा नोटिसेबल, मीन्स कैसे उनमें इतनी इफेक्ट्स डालें कि वो बहुत ईजिली नोटिसेबल हो जाए, बहुत इंटरेस्टिंग लगे। मीन्स नोटिस का मतलब क्या होता है, कि आपने कुछ लिखा, वो सामने वाला पर्सन है वो बहुत जल्दी उसे नोटिस कर ले। सो आप कैसे नोटिस कराओगे, या फिर आप बहुत अट्रैक्टिव वे में लिखेंगे, या डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आप यूज़ करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स यूज़ करेंगे लिखने के लिए, सो ताकि वो ईजिली नोटिस में आ जाए। ओके, एंड वो बहुत इंटरेस्टिंग लगे। सो ये हम किस में करते हैं, वर्ड आर्ट में ये सब करते हैं। एंड कैसे करते हैं, इनके कुछ स्टेप्स हैं विच वी विल लर्न नाउ। फॉलो द गिवन स्टेप टू इंसर्ट वर्ड आर्ट इन योर टेक्स्ट। सो दे आर फ्यू स्टेप्स, दे आर टोटल टू स्टेप्स विच इज गिवन ऑन पेज नंबर 28। ऑन द टॉप इट इज रिटन, फर्स्ट स्टेप क्लिक इंसर्ट वर्ड आर्ट एंड सेलेक्ट द वर्ड आर्ट स्टाइल यू वॉन्ट। दैट मीन्स सबसे पहले आपको इंसर्ट पे क्लिक करना है। ओके, देन वर्ड आर्ट पे आपको जाना है। वर्ड आर्ट में आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल, डिफरेंट डिफरेंट फॉन्ट्स दिखेंगे लेटर्स के, वहाँ से आपको जो आपको अच्छा लग रहा है वो लेटर, उसको आपको सेलेक्ट करना है। इट्स टोटली डिपेंड्स ऑन यू विच स्टाइल यू लाइक। सो द वर्ड आर्ट आइकन इज लोकेटेड इन द टेक्स्ट ग्रुप एंड लुक्स लाइक दीज इन द डिफरेंट फॉर्मेट। सो आप पिक्चर देखिए, आपके राइट हैंड साइड बुक में दिया है, डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स में ई लिखा हुआ है। सो इसमें जो भी स्टाइल आपको अच्छी लगे उसमें आप उसको चूज करिए, उसे क्लिक करिए। देन स्टेप टू, द प्लेस होल्डर टेक्स्ट योर टेक्स्ट हियर अपीयर्स विद द टेक्स्ट हाईलाइटेड। एंटर योर ओन टेक्स्ट टू रिप्लेस द प्लेस होल्डर टेक्स्ट। दैट मीन्स यहाँ सेकेंड स्टेप में जो आपको प्लेस होल्डर टेक्स्ट मिलेगा, वहाँ पर आपको क्या लिख के दिखाई देगा, वहाँ पे लिखा होगा योर टेक्स्ट हियर। सो ये एक डिफ़ॉल्ट मैसेज है, जो हमेशा ये मैसेज लिखा रहता है। एंड ये मैसेज कब जाता है, जब आप वहाँ पे क्लिक करेंगे एंड अपना टेक्स्ट वहाँ पे लिखेंगे, देन वो ईजिली योर टेक्स्ट हियर वो चला जाता है। जैसे यहाँ पे लिखा है हेलो स्टूडेंट्स, ओके, सो जो योर टेक्स्ट हियर वो अपने आप ही चला गया। वो एक डिफ़ॉल्ट मैसेज होता है, वो हमेशा रहता है, बस जब आप वहाँ क्लिक करेंगे, अपने मैसेजेस लिखेंगे, देन वो अपने आप ही वो मैसेजेस चले जाते हैं। एंड वॉट इज प्लेस होल्डर? प्लेस होल्डर जो बाहर जो आउटलाइन दी गई है एक रेक्टेंगल टाइप की, वही होता है प्लेस होल्डर। ओके, सो दैट रेक्टेंगुलर शेप इज नोन एज प्लेस होल्डर। एंटर योर टेक्स्ट टू रिप्लेस द प्लेस होल्डर टेक्स्ट। सो आप जो प्लेस होल्डर के अंदर जो टेक्स्ट लिखा है उसे रिप्लेस करने के लिए आपको अपना टेक्स्ट लिखना पड़ेगा। नाउ यू कैन एंटर एंटायर सेंटेंसेस एंड इवन paragraph as word art. You can also convert inserting text to word art in a MS Word. You can also include symbols as word art text. So यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, कि आप छोटे से text means कुछ words भी लिख सकते हैं, आप text paragraphs में भी लिख सकते हैं, and लिखने के बाद आप उनकी जो style है word art की, जो style है word art में style convert कर सकते हैं। means आपने जो text लिखा है उसे select करके
आप कोई भी स्टाइल यूज़ करके उसमें लिख सकते हैं। देन आप इसमें कुछ सिंबल्स भी इंसर्ट कर सकते हैं। सो दिस इज़ टोटली बेस्ड ऑन प्रैक्टिकल। सो बाय डूइंग प्रैक्टिकली ओनली यू विल अंडरस्टैंड हाउ टू डू ईच द स्टेप्स। इन नेक्स्ट क्लास आई विल शो यू हाउ टू डू प्रैक्टिकली। टुडे यू लर्न ऑल द थ्योरेटिकल पार्ट और द स्टेप्स हाउ टू डू इट। नाउ कमिंग टू एड इफेक्ट्स टू योर वर्ड आर्ट, सेकेंड टॉपिक। इन दिस हाउ यू कैन एड इफेक्ट, जो आपका वर्ड आर्ट है, जो वर्ड आर्ट मीन्स जो टेक्स्ट लिखा है, टेक्स्ट किस में आपने कन्वर्ट किया, वर्ड आर्ट में डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स में कन्वर्ट कर लिया, जिस स्टाइल्स में आपको अच्छा लगा। देन जो आपका टेक्स्ट चेंज हो चुका है डिफरेंट स्टाइल्स में, देन आप उसमें इफेक्ट्स डालने हैं। ओके, सो हाउ यू विल डू दैट। इफ़ यू विश टू एड इफेक्ट्स लाइक शेडोज, रोटेशन, कर्व्स, फिल एंड आउटलाइन कलर, यू कैन यूज़ द ऑप्शन इन द वर्ड आर्ट स्टाइल ग्रुप इंक्लूडिंग टेक्स फिल, टेक्स आउटलाइन एंड टेक्स इफेक्ट्स। दैट मीन्स जो आपने टेक्स लिखा है उसमें आप चाहते हैं कोई शेडो दिखाई दे या रोटेशन दिखाई दे, मीन्स जो आपके टेक्स हैं वो रोटेटिंग वे में हो या कर्व में हो, मीन्स सर्कल में लिखे हों या कर्व में लिखे हों या फिल टाइप में हो या आउटलाइंस कलर्स में हो। सो ये आप इसमें कर सीखेंगे कैसे करते हैं। सो दे आर फ्यू स्टेप्स। द फर्स्ट स्टेप इज टू चेंज द फिल एंड आउटलाइन कलर ऑफ वर्ड आर्ट टेक्स, फॉलो द गिवन स्टेप। सो यहाँ पे जो आपका जो टेक्स है उसके आउटलाइन कलर को आपको चेंज करना है। सो हाउ यू विल डू दैट। स्टेप वन, सिलेक्ट द वर्ड आर्ट टेक्स और लेटर्स टू चेंज। फर्स्ट स्टेप है, आपको पहले सिलेक्ट करना है कौन से लेटर्स को आपको चेंज करना है। द ड्राइंग टूल्स फॉर्मेट टैब अपीयर। सो जो ड्राइंग टूल का जो फॉर्मेट टैब है वो अपीयर करेगा, उसमें से आपको चूज करना है। सेकेंड स्टेप, ऑन द ड्राइंग टूल फॉर्मेट टैब क्लिक टेक्स फिल और टेक्स आउटलाइन एंड पिक द कलर यू वॉन्ट। दैट मीन्स जो ड्राइंग टूल बॉक्स है उसमें से आपको क्लिक करना है टेक्स फिल पे एंड या टेक्स आउटलाइन पे, मीन्स आपको जो आपका जो टेक्स है उसे पूरा फिल करना है या फिर जो बस उसकी जो आउटलाइन है उसे फिल करना है। सो यहाँ पे आपको जो भी कलर अच्छा लगे उसे आप सेलेक्ट करिए। देन स्टेप थ्री, क्लिक आउटसाइड ऑफ योर टेक्स बॉक्स टू सी द इफेक्ट। देन फिर आपको क्या करना है, जो बॉक्स है मीन्स जो पेज होल्डर का जो बॉक्स है उसके बाहर साइड आपको क्लिक करना है, सो दैट टू फाइंड द इफेक्ट, जो आपने इफेक्ट चूज़ किया है, जो कलर चूज़ किया है वो कैसा लग रहा है। सो आप बाहर कहीं क्लिक करेंगे पेज होल्डर के साइड। देन इन दिस एग्जाम्पल अ डीप ब्लू टेक्स फिल एंड अ लाइट ब्लू टेक्स आउटलाइन बॉक्स आउटलाइन वर अप्लाइड। दैट मीन्स यहाँ आपने क्या किया कि आपका जो बॉक्स में है वो आपने सेलेक्ट किया ब्लू, मीन्स जो आपका टेक्स आपने सेलेक्ट किया ब्लू कलर का एंड जो उसके बाहर जो आउटलाइन है वो आपने सेलेक्ट किया ब्लू लाइन। ओके, सो जो आपका टेक्स होगा वो डीप ब्लू कलर में होगा एंड जो बाहर जो आउटलाइन आपने सेलेक्ट किया वो थोड़ा लाइट ब्लू सेलेक्ट किया। सो जो बाहर आउटलाइन दिखेगी वो लाइट ब्लू में दिखेगी बट जो अंदर टेक्स होगा वो आपको डीप ब्लू में दिखाई देगा। सो आपने ये कैसे किया, आपने सेलेक्ट किया ड्राइंग टूल में से टेक्स फिल एंड टेक्स आउटलाइन। ओके, सो टेक्स फिल में आपने डार्क ब्लू सेलेक्ट किया एंड आउटलाइन के लिए आपने लाइट ब्लू सेलेक्ट किया। सो ये ऐसे वर्क करेगा। आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर। नाउ कमिंग टू क्रिएट कर्व और सर्कुलर वर्ड आर्ट एंड अदर इफेक्ट्स। दैट मीन्स जो आपका टेक्स है, जो आपने टेक्स में लिखा है, अब आप टेक्स को चाहते हो सर्कल में दिखाई दें, मीन्स कर्व में दिखाई दें, मीन्स कर्व जैसा होता है उस तरीके, मीन्स सिंपल एक लाइन में टेक्स ना दिखाई दे, जैसे पैराग्राफ में सब कुछ लिखा होता है एक लाइन में, वैसा दिखाई दे के ना कर्व में दिखाई दे, मीन्स सर्कल में, हाफ सर्कल में दिखाई दे, उस टाइप का दिखाई दे। देन वो आप कैसे करेंगे, फॉलो द गिवन स्टेप्स बिलो। स्टेप वन, सिलेक्ट द वर्ड आर्ट टेक्स और लेटर्स टू चेंज। द ड्राइंग टूल्स फॉर्मेट टैब विल अपीयर। सो फर्स्ट यू हैव टू सिलेक्ट द वर्ड आर्ट और लेटर्स टू चेंज, जो लेटर्स आपको चेंज करना है या जो टेक्स चेंज करना है उसे सिलेक्ट करिए। देन द ड्राइंग टूल फॉर्मेट टैब विल अपीयर। देन जो ड्राइंग टूल का जो फॉर्मेट है वो अपीयर होगा। ओके, स्टेप टू क्या है, टू क्रिएट अ कर्व इफेक्ट ऑन द ड्राइंग टूल्स फॉर्मेट टैब क्लिक टेक्स इफेक्ट। सो नाउ यू हैव टू क्लिक ऑन टेक्स इफेक्ट, क्योंकि टेक्स पे आपको इफेक्ट डाल, सो आपको क्लिक करना पड़ेगा टेक्स इफेक्ट पे। देन
transform and pick the one you want. Then you have to select the desire which you want, कि आपको curve upward में चाहिए या inward direction में चाहिए या whole circle में चाहिए या ऊपर साइड भी आपको कर्व चाहिए, नीचे साइड भी आपको कर्व चाहिए. सो जो भी आपका डिज़ायर विश है, जो भी आपको जिस तरीके से चाहिए उसे आप सेलेक्ट करिए. देन स्टेप थ्री, क्लिक आउटसाइड ऑफ योर टेक्स्ट बॉक्स टू सी द इफेक्ट. सो वहाँ पे आपने क्लिक किया, जो आपको अच्छा लगा उस हिसाब से आपने कर्व डिसाइड किया. देन डिसाइड करने के बाद आपको जो पेस होल्डर है, पेस होल्डर के बाहर आपको क्लिक करना है. एंड ऐसा इसलिए करते हैं हम देखने के लिए कि जो हमने सेलेक्ट किया है, जो स्टाइल हमने सेलेक्ट की है वो सही है कि नहीं, जो इफेक्ट हमने डाला है, कर्व डाला है या सर्कुलर डाला है वो कैसा लग रहा है. इसलिए हम बाहर क्लिक करते हैं. देन जब आप बाहर क्लिक करेंगे, देन जो जो टेक्स्ट आपने सेलेक्ट किया है वो कर्व में दिखाई देने लगे. यू कैन सी अ पिक्चर हियर, हेलो स्टूडेंट्स, इट इज़ रिटन इन कर्व. सो ये ऐसा दिखाई देने लगेगा. यूज़ द टेक्स्ट इफेक्ट्स मेनू टू क्रिएट अदर इफेक्ट्स सच एज शैडो, रिफ्लेक्शन, ग्लो, बेवल एंड 3D रोटेशन. सो यहाँ टेक्स्ट इफेक्ट्स में और भी मीनूज में और भी ऑप्शन है, जैसे कि शेडो है, रिफ्लेक्शन है, ग्लो है, बेवल है एंड 3D रोटेशन है. सो इसमें से आप कोई भी इफेक्ट्स दे सकते हैं. इट्स टोटली अपॉन यू कि आप क्या सेलेक्ट करना चाहते हैं. एंड वॉट इज़ द जनरल फैक्ट गिवन हियर, वर्ड आर्ट कैन ऑल्सो बी डन इन हिंदी लैंग्वेज. दैट मीन्स जो वर्ड आर्ट है, मीन्स वर्ड आर्ट में आपने क्या सीखा, वर्ड आर्ट ने आर्ट में आपने ये सीखा कि आप उसमें जो लेटर्स हैं वो आप कौन कौन से स्टाइल्स में लिख सकते हैं, देन उनमें कलर्स कैसे आप चेंज कर सकते हैं, देन जो टेक्स्ट आपने लिखा है उसका जो पोजीशन है वो कैसे चेंज कर सकते, कर्व में आपको करना है या सर्कल में करना है या किसी भी फॉर्म में करना है, वो आप कैसे करेंगे. सो ये हम किस में करते हैं, सब वर्ड आर्ट में करते हैं. सो इन नेक्स्ट क्लास आई विल शो यू हाउ टू डू प्रैक्टिकली, दैट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड ऑल द स्टेप. बट योर होमवर्क फॉर टुडे इज टू लर्न ऑल द स्टेप्स which are given in your book. I hope till this point it is clear. So now students, I will end my class. In next class, we will do practically how to do all these topics. All of you, please don't forget to write your name, class, with section for your attendance. Thank you, class.